तो हेलो गाइस, तो आप सब लोग कैसे हैं। तो यहाँ पर आपको मैं बताने वाला हूँ कि फ़ोन कॉल आने पर अपना साउंड जैसे कर काम हो जाता है। तो इसके बारे में यहाँ पर आप मैं बता देता हूँ कैसे कि यहाँ पर आप बढ़ा सकते हैं या कमा सकते हैं। तो इसके बारे में आप लोग को हम फुल जानकारी देने वाले हैं। तो सिंपल से आपको क्या करना है, अपना सेटिंग पे यहाँ पर आपको चले जाना है। सेटिंग पे आप जैसे आएंगे तो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा साउंड, इसमें आपको चले जाना है। साउंड एंड वॉल्यूम यहाँ पर आपको यह ऑप्शन है, इसमें आपको क्लिक करना है। अब जैसे यहाँ भी आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ये देखने के लिए यहाँ पर मिल जाएगा कॉल, रिंगटोन या अलार्म वगैरह यहाँ पर आपको दे रखा है। इसमें आपको जो यहाँ पर आपको डाउन है, इसमें आपको सही कर लेना है। तो ऐसे है, तो आपको ऐसे आप यहाँ पर आपको कर लेना, देखने के लिए मिल जाएगा। तो ऐसा होता है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, बहुत सारा यहाँ पर आपको जो कि ज़्यादा यहाँ पर नीचे हो जाता है, इसको आपको यहाँ पर ऊपर कर लेना है। तो ये हो जाएगा, साउंड यहाँ पर बहुत ज़्यादा यहाँ पर आने के लिए मिल जाएगा। तो यहाँ पर मेरा ये कॉल साउंड बहुत ही ज़्यादा है। तो आप लोग का भी यहाँ पर आपको ऐसा ही रखना है। और कुछ मैं यहाँ पर आपको मैं बता देता हूँ, जो कि चार्जिंग करने में जो साउंड होता है यहाँ पर बहुत सारा यहाँ पर आपको दिखा देगा। तो यहाँ पर आपको कैसे कैसे कर यहाँ पर आपको करना है। तो यहाँ पर आपको सबसे नीचे यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा टच वाइब्रेशन। यहाँ पर आप क्या करेंगे तो इसका आपको अब ऑन कर देंगे तो यहाँ पर ये आपको जो कोई भी यहाँ पर आप बैक करेंगे तो यहाँ पर आपको ये वाइब्रेशन ये होने लगेगा। और ये 2 नंबर पे ये जो दे रखा है, इसमें आपको ऑन करेंगे तो ये टच साउंड होगा। यहाँ पर ये बैक करेंगे तो ये साउंड हो जाएगा ये। और यहाँ पर आपके तीसरी नंबर पे ये जो दे रखा है, इसमें आप चार्जिंग करेंगे तो यहाँ पर आपको ये साउंड ये दिखा देगा, ये साउंड होने लगेगा ये चार्जिंग करने पर। और यहाँ पर ये 4 नंबर पर जो है, यहाँ पर आप स्क्रीन लॉक, यहाँ पर आप ये स्क्रीन लॉक होने लगेगा। अपना ये मोबाइल आप जब ऑफ करेंगे ना, तब यहाँ पर आपको ये साउंड होगा। और यहाँ पर ये 5 नंबर पर ये जो दे रखा है, इसमें आप क्या करेंगे, यहाँ पर आप जो कोई भी लोग को आप कॉल करेंगे तो अपना जो नंबर इसमें आप दबाएंगे तो यहाँ पर ये साउंड होने लगेगा। तो आशा करते हैं आप लोग को बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा होगा तो ये वीडियो। तो वीडियो को फिर से लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं करें तो फटाफट कर देना।